कैसा है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो देखिए मेरे पास एक 4440 आया था रिपेयर होने के लिए। इस जगह पे देख सकते हैं। तो इस पे फॉल्ट क्या है, इस पर हम लोग को कोई भी इस जगह पे पैनल पे कोई भी लाइट नहीं आ रहा। तो इस जगह पे आपको सबसे पहले आपको इस जगह पे लाइट देकर दिखाता हूँ। इस जगह पे सप्लाई आ रहा ना नहीं, ठीक है। तो तब जाकर आपको इस जगह पे आपको रिपेयर करना भी सिखाऊंगा। देखिए तो ये हम लोग का DC 12 वोल्ट से चलेगा, ठीक है। ये हम लोग का बैटरी से भी चलेगा। तो आपको DC 12 वोल्ट ही देना है इस जगह पे। और इसका जो AC का कनेक्शन है इस जगह पे पीछे की साइड देखिए, तो ये हम लोग का कटा हुआ है, ठीक है। इस जगह पे वायर है ये, तो ये हम लोग का कटा हुआ है। चलिए, तो इस जगह पे आपको नेगेटिव पॉजिटिव, ये हम लोग का नेगेटिव सॉरी पॉजिटिव है, ये हम लोग का नेगेटिव है। तो इस जगह पे मैं इसको ट्रांसफार्मर इस्तेमाल करूँगा, ठीक है। तो इस जगह पे मेरे पास ट्रांसफार्मर है और इसमें मैं दूंगा सप्लाई। देखिए और इससे तो इस जगह पे कोई भी लाइट नहीं आ रहा, ठीक है। देखिए तो इस जगह पे मैंने कनेक्शन कर दिया। ये हम लोग का बीज रेक्टिफायर है, ये हम लोग का ट्रांसफार्मर का। देखिए तो आप बैटरी से भी दे सकते हैं इसको। तो मेरे पास नहीं है इसलिए मैं इस जगह पे इसको दिया इस जगह से, ठीक है। तो चलिए मैं इसको ओपन करूँगा और ओपन करके मैंने रखे हैं ऑलरेडी। देखिए तो इस जगह पे सब कुछ दे सकते हैं। तो इस जगह पे नीचे की साइड एक पेपर दिए गए हैं, मतलब ये हम लोग का जो बॉडी के साथ शॉर्ट नहीं हो ये बोर्ड, ठीक है। और ये सब देख सकते हैं। तो ये जो है हम लोग का एक चैनल के इस्तेमाल किए गए, मतलब ये वाला चैनल का एक चैनल छोड़ दिए, तो इसको ऐसे पता नहीं चलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इसको करूँगा इस जगह पे वोल्टेज चेक करूँगा, मतलब इस जगह पे वोल्टेज एक बार टेस्ट करूँगा, देखूँगा चेक करके इस जगह पे वोल्टेज आ रहा है नहीं। चलिए अब इस जगह पे मल्टीमीटर के थ्रू मैं इसको वोल्टेज चेक कर लेता हूँ। तो इस जगह पे सॉरी, इस जगह पे थोड़ा दिक्कत हो रहा है क्या। देखिए इस जगह पे वोल्टेज आ रहा है, ठीक है। 16 वोल्ट आ रहा है। तो 16 वोल्ट में कोई भी दिक्कत नहीं है, सही है। तो इस जगह पे वोल्टेज आ रहा है, लेकिन इस जगह पे कोई भी लाइट नहीं आ रहा। तो इसको सबसे पहले मैं इसको सप्लाई ऑफ करता हूँ। सप्लाई ऑफ कर दिया और इसको करूँगा इस पर ऑन, मतलब इसको स्क्रू जो है इसको खोल लूँगा। चलिए ये वाला है। तो ये खुल गया और इसको इसको देखेंगे पीछे की साइड। तो पीछे की साइड पे देखिए एक हम लोग का जो आईसी एक बार मतलब चेंज किए गए, ये वाला आईसी देख सकते हैं। तो ये वाला आईसी एक बार चेंज किए हैं। ओह हाँ, अब देखिए तो इस जगह पे कहाँ है ये हम लोग का प्लस वोल्टेज। देखिए इस जगह पे, इस जगह से ये जगह पे आ रहा है। और देखिए इस जगह पे एक बार काफ़ी बार क्या हुआ, इस जगह पे देखिए एक ट्रैक भी जला हुआ है। तो ट्रैक जला हुआ है इस जगह पे। तो इस जगह पे देख सकते हैं, इस जगह पे भी जला है क्या नहीं। इस जगह पे आपको जूम करवा के दिखाता हूँ थोड़ा सा। देखिए इस जगह पे ट्रैक जला है और इस जगह पे देख सकते हैं ये भी ट्रैक जल चुका, मतलब इस जगह से। तो ये हम लोग का ग्राउंड है, ये हम लोग का प्लस है इस जगह पे। तो ग्राउंड इस जगह पे नहीं पा रहा है क्या। तो इस जगह से इस जगह पे आपको ग्राउंड देना पड़ेगा। तो ऑलरेडी तो इस जगह पे ग्राउंड है ही, ठीक है। तभी भी इस जगह पे ग्राउंड नहीं मिल रहा ना, तो आपको इस जगह से एक जंपर लगाना पड़ेगा, कोई सा भी एक जगह पे, तब जगह ग्राउंड हो सकता है। तो चलिए इस जगह पे एक बार जंपर मार कर देखते हैं। क्यों, इस जगह पे एक ट्रैक जला हुआ है इसलिए हो भी सकता हो। तो एक बार मैं देखता हूँ इसको एक जगह पे जंपर मार के।
और ये दूंगा कोई सा भी एक जगह पे, मतलब तो ग्राउंड तो हम लोग का एक ही रहता है ना। ये हो गया। ये हम लोग का क्यों होता है, ये हम लोग का आईसी खराब होने की भी वजह से हो सकता है, ठीक है। तो मान के चलिए ये हम लोग का दो तरह का आईसी शॉर्ट होता है। एक आईसी हम लोग का कोई भी हीट नहीं होगा, ठीक है, और वो जगह पे कोई भी वैल्यू नहीं दिखाएगा, वो एक हो गया। और एक हम लोग का शॉर्ट हो जाता है, मतलब ठीक है, पिन शॉर्ट होने पर हम लोग का नेगेटिव पॉजिटिव शॉर्ट होने पर ये हम लोग का ट्रैक ज़्यादातर जलता है। तो इस जगह पे क्या करूँगा, ठीक है, तो ये हम लोग का तो वो सही है। तो एक मैं इस जगह पे स्पीकर लगाऊंगा, स्पीकर लगा के इस जगह पे उंगली से टच करके देखूंगा। तो चलिए एक स्पीकर कनेक्शन कर लेते हैं। कौन सा है ये, तो इस जगह पे कौन सा लगा हुआ है, ये वाला, मतलब इस जगह पे हम लोग का ये हम लोग का ग्राउंड है। और ऑडियो कहाँ मिल रहा है, इस जगह पे ऑडियो, मतलब दोनों ही चैनल पे मिल रहा है इस जगह पे, ठीक है। तो इस जगह पे देख सकते हैं, तो इस जगह पे मतलब दोनों ही पे मैं एक जगह पे चेक कर को देखूंगा इस जगह पे। चलिए तो ये एक हो गया। ये हो गया। चलिए इस जगह पे सप्लाई देके देखते हैं। हाँ अब देखिए, तो इस जगह पे हम लोग का ओह फिर से चला गया क्यों, ठीक है, इस जगह पे सप्लाई आ चुका है, ठीक है, लेकिन इस जगह पे कोई भी साउंड नहीं है। लूज कनेक्शन हो रहा है क्या कहीं पे, नहीं, आईसी तो एक हीट हो रहा है, ये वाला आईसी हीट हो रहा है। मतलब कौन सा ये वाला है, ये हम लोग का ये वाला ही है, मतलब कोई बात नहीं, तो इस जगह पे नहीं होगा। तो मैं डायरेक्टली इस जगह पे चेक करके देख लूँगा कि कई बार क्या होता है, ये जो इसका जो स्पीकर का जो कनेक्टर है, ठीक है, ये हम लोग का ख़राब होने जब हो जाने पर भी ऐसे देखने को मिल सकता है। मतलब वो जगह पे नो साउंड की प्रॉब्लम हो सकता है वो जगह पे। तो एक बार मैं इस जगह पे डायरेक्टली सोल्डिंग करके देख लेता हूँ। तो पहले मैं इसको ऑफ कर देता हूँ, ये कर दिया ऑफ, और इस पर चलिए अब देखूंगा इस पर सप्लाई दे के। इस जगह पे तो आ गया, लेकिन इस जगह पे हम लोग का उतना अच्छा साउंड नहीं है। इस जगह पे फटा फटा जैसा थोड़ा सा साउंड आपको देखने को मिल रहा है। तो कौन सा वॉल्यूम है, यही वॉल्यूम, मतलब देखिए ये आईसी खराब है, मतलब इस जगह पे ये आईसी गर्म हो रहा है बहुत। कोई बात नहीं, ये आईसी एक खराब होता है, दूसरे पे देखते हैं इस जगह पे। चलिए इस जगह पे एक बार चेक कर लेते हैं। हाँ तो एक आईसी हम लोग का सही है, मतलब ठीक है, और एक आईसी हम लोग का ख़राब है। तो आईसी हम लोग का ये वाला ख़राब है और ये हम लोग का सही है। तो इसमें हम लोग का उतना हिट नहीं है, क्योंकि इस जगह ये आईसी जो है, तो ये भी हम लोग का होता है, ठीक है। एक चैनल हम लोग का जो एक आईसी है उस जगह पे हीट है, और ये वाला हम लोग का हीट उतना नहीं है। इस जगह पे साउंड सही आ रहा है, ठीक है। तो इस जगह पे हम लोग का ग्राउंड अभी नहीं है, इसलिए हमिंग कर रहा है इस जगह पे बॉडी पे टच देने पर, ठीक है। तो इस जगह पे आपको दिखाता हूँ एक बार। चलिए इसको इसको देखिए मोड चेंज करके आपको। FM mode, AUX mode, Bluetooth mode। तो आपको इस जगह पे सुनाई दे रहा होगा, ठीक है। तो चलिए ये जो हम लोग का ये चैनल सही है और एक चैनल हम लोग का ख़राब है। तो इस जगह पे इसको निकाल देता हूँ।
तो खराब है हम लोग का ये वाला चैनल। तो इस चैनल को आपको चला के दिखाता हूँ, ठीक है। तो इस पर हम लोग का साउंड कैसा आ रहा है, इस जगह पे तो मैंने एक चैनल को आपको चला के दिखाया, तो दूसरे चैनल पर आपको सही से नहीं दिखाया, तो ये भी दिखाता हूँ आपको। देखिए बहुत हल्का सा साउंड इस जगह पे देखने को मिलेगा। तो चलिए इसको आप ऑन करते हैं। अब इसके इस जगह पे माइक को इस जगह पे रखते हैं। तो इस जगह पे इसको देखते हैं, ये हम लोग का फुल्ली साउंड है, ठीक है। देखिए तो ये दोनों हम लोग का मेन वॉल्यूम हो गया, ठीक है। ये हम लोग का एक आईसी के लिए, ये हम लोग का दूसरा आईसी के लिए। ये हम लोग का एक चैनल मतलब बेस के लिए, दूसरा चैनल हम लोग का ये बेस के लिए, ठीक है। ये भी टेबल है, ये भी टेबल है, मतलब ये जो नीचे की साइड है एक आईसी के लिए, और ऊपर का जो जितना सारा वॉल्यूम है एक आईसी के लिए। चलिए इसको मैं ऑन करता हूँ। देखिए मैंने इसको ऑन कर दिया, इस जगह पे कोई भी साउंड देखने को नहीं मिल रहा, ठीक है। इसको क्या करूँगा, इसको मोड चेंज करके देखता हूँ। तो अब ऐसे भी नहीं करने से आपको एक देखिए चिमटी ले ले, ठीक है। और चिमटी ले लेने के बाद आप देखिए इस जगह पे जो हम लोग का जो देखिए 2 नंबर जो इस जगह पे प्रिंट है, ठीक है। इस जगह पे देखिए 2 नंबर जो प्रिंट है इस जगह पे, तो इस जगह पे आपको टच करके देखना है, ठीक है। यदि जोर से यदि हमिंग करे तो वो आईसी आपको सही है, और यदि हल्का सा यदि साउंड करे तो वो आईसी आपको खराब है, ठीक है। तो वो आईसी आपको चेंज कर देने से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। मतलब यही हम लोग का ऑडियो के लिए होता है ये चैनल, ठीक है। तो ये देखिए इस जगह पे हम लोग का ये जो रेड वायर जो है ना, ये वाला देखिए, ये वाला हम लोग का ऑडियो गया है। मतलब इस जगह से देखिए एक रेजिस्टेंस ला के इस जगह पे, और इस जगह पे जंपर एक रेजिस्टेंस ला के 2 नंबर प्रिंट हम लोग का ऑडियो के लिए होता है। देखिए तो इस जगह पे बहुत सारा हिट हो चुका है ये आईसी, तो इस जगह पे नहीं चलाने से आपको बेस्ट रहेगा सबसे, ठीक है। तो चलिए इस आईसी को कस्टमर को बताना पड़ेगा, तब देखिए इस आईसी को मैं चेंज करूँगा, मैं अभी नहीं करूँगा, ठीक है। तो चलिए इसको निकाल देता हूँ। तो इसको रखते हैं।